दोस्तों मुझे इतना बड़ा नुकसान होगा मैंने कभी सोचा भी नहीं था। आज मेरी गाय ने एक टाइम का पूरा दूध ही गिरा दिया। एक छोटी सी गलती ने लगभग 4 से 5 किलो दूध का नुकसान कर दिया। फिर मैंने भी बचा हुआ दूध लक्ष्मी के हवाले कर दिया ताकि जो भी बचा हुआ दूध है वह लक्ष्मी पी ले। आप लोगों ने बुल सिलेक्शन पर मेरी बहुत बड़ी मदद की है। आप सभी के कमेंट मैंने देखे और पढ़े। आप सभी के कमेंट देखने के बाद मुझे ऐसा लग रहा है कि मुझे रोमियो बुल का सीमन यूज करना पड़ेगा, क्योंकि सबसे ज्यादा वोट ABS रोमियो के आए हैं। दोस्तों ABS का रोमियो और बिग शॉट में से बेस्ट कौन है, आप कमेंट करके जरूर बताएं मेरी गाय के लिए।